हेलो बच्चों, मैं चंचल स्वामी आपका अपने इस चैनल जिसका नाम लर्न हिंदी है उसमें सभी का स्वागत करती हूँ। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मेरा जो चैनल है लर्न हिंदी, उसमें मैंने बेसिक से हिंदी और इंग्लिश की वीडियो डाली हुई है। तो उसमें मैं पहले सारे साउंड करा चुकी हूँ, आपको सारे अल्फाबेट करवा चुकी हूँ, कैपिटल और स्मॉल लेटर्स में। उसमें मैंने 2 लेटर्स वर्ड, 3 लेटर्स वर्ड के भी सारे साउंड करवाए हैं। तो आप आगे मेरे साथ सीखेंगे। CH से जो वर्ड शुरू होते हैं उनसे जुड़े शब्दों को आज हम पढ़ेंगे। अभी तक हम सभी साउंड सीख चुके हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, हमारे 5 वॉवल्स होते हैं, A, E, I, O, U। इनसे जुड़े जो भी साउंड वर्ड होते हैं मैं आपको वो पढ़ा चुकी हूँ। वो लेकिन अभी बहुत छोटे वर्ड है। आज हम CH से और SH से जुड़े हुए शब्दों को, मतलब वर्ड्स को पढ़ेंगे जो थोड़े बड़े हैं, और उनको हम किस तरीके से पढ़ेंगे वो मैं आज आपको बताऊंगी। तो शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। जैसा कि आपको देखकर समझ आ ही गया होगा कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। मैंने अपने बोर्ड पे लिख दिया है कि आज हम पढ़ेंगे फोनिक्स, यानी कि जो हमारे साउंड्स होते हैं। आज हम CH और SH से जुड़े वर्डों को पढ़ेंगे कि उनको किस तरीके से प्रोनाउंसिएशन करते हैं और किस तरह हम उनको बोलेंगे। तो शुरू करते हैं। CHURCH, चर्च, चर्च। BENCH, बेंच, बेंच। CHAIR, चेयर, चेयर। TORCH, टॉर्च, टॉर्च। CHICK, चिक, चिक। CHIN, चिन, चिन। CHERRY, चेरी, चेरी। CHEST, चेस्ट, चेस्ट। PEACH, पीच, पीच। WATCH, वॉच, वॉच। CHEESE, चीज, चीज। RICH, रिच, रिच। CHAIN, चेन, चेन। BITCH, बिच, बिच। CHEET, चीट, चीट। CONCH, कॉन्च, कॉन्च। SHEEP, शीप, शीप। तो आपने देखा हमने CH के वर्ड पढ़े। अभी मैंने आपको इनके मतलब नहीं बताए हैं, वो हम अभी बाद में सीखेंगे। पहले हम थोड़ा सा इंग्लिश को बोलना और पढ़ना सीख जाए, क्योंकि रीडिंग करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी हमें पढ़ना आना चाहिए। और मैं आपको आने वाली वीडियो में इनके मीनिंग वगैरह भी बताऊंगी। छोटे छोटे मीनिंग से हमने स्टार्ट कर दिया था। मैंने पहले भी एक वीडियो डाली है जिसमें मैंने बेसिक वर्ड मीनिंग कराए हैं, और आने वाली वीडियो में मैं आपको बहुत सारे वर्ड मीनिंग कराऊंगी ताकि आप इनका मतलब भी जान सके। तो अब हम SH के जो वर्ड है वो पढ़ते हैं। SHEEP, शीप, शीप। SHOWER, shower, shower. SHIP, ship, ship. SHIRT, shirt,
शर्ट, SHEET, शीट, शीट, SHARK, शार्क, शार्क, SHOP, शॉप, शॉप, BRUSH, ब्रश, ब्रश, SHOE, शू, शू, RADISH, रेडिश, रेडिश, SHAKE, शेक, शेक, FISH, फिश, फिश, DISH, डिश, डिश, SHADE, शेड, शेड, HUSH, हुश, हुश, SHARP, शार्प। तो ये हमारे SH के वर्ड थे। तो मैंने आपको आज CH और SH से जो हमारा साउंड निकलता है उनके फोनिक्स सिखाए, उनके वर्ड बताए। अब आप अपने अपनी नोटबुक में इनको लिखेंगे, इनको बार बार, इनकी प्रोनाउंसिएशन मैंने आपको कैसे बताई है, आप इनको बार बार पढ़ेंगे तो आप बहुत जल्दी ही इनको सीख जाएंगे। अगर आप चाहते हैं बहुत अच्छे से रीडिंग करना, बहुत फ्लुएंट रीडिंग करना, तो आपको ये सब चीजें याद करनी ही पड़ेगी, इनको लर्न करना ही पड़ेगा और इनको बोलना भी सीखना पड़ेगा। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको किसी चीज में कोई प्रॉब्लम आती है, मेरी जो पहले की वीडियो बनी हुई है उनमें से किसी में, या जो मैंने आज कराया है इसमें अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज बेल आइकन को भी जरूर दबा देना। तो इसी के साथ बाय बच्चों।